याद रखना, कई दफा इंसान पर ऐसा वक्त आता है कि उसके लिए एक रुकावट भी रास्ते में बाकी नहीं रहती। वो जिधर जिधर जाता जाता है दरवाजे खुलते जाते हैं। जिन रस्तों पर वो सफर करता है वो रास्ते उसके लिए आसान होते जाते हैं। बड़ी लंबी चौड़ी दुश्वार गुजार घाटियां होती हैं, लेकिन ये कदम रखता है तो रास्ते सिमटते चले जाते हैं। खुद उसे एहसास होता है कि यार मैं पलट कर देखता हूं तो मैं तो वो कर ही नहीं सकता था जो मुझसे हो गया। ये मेरे लिए मुमकिन, ये मैंने कर लिया, ये मुझसे हो गया। दरवाजे खुल जाते हैं। तो अल्लाह का कुरान कहता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनके लिए अल्लाह जमीनों आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल देता है।